इससे अच्छा काम और क्या होगा। कोई काम ना करना हो समिति बना दो, पूरे शहर में जो है ऑर्नामेंटल लैंप लगा रहे हो जिसमें एक बल्ब जलता है दो फ्यूज रहता है, और कौन सा तुम्हारा वीआईपी रोड है वहाँ पे बड़ा बड़ा लैंप लगा रखा है तुम लोगों ने, और बाकी जगह पे ट्यूबलाइट तक नहीं है। वही तो मैं जानना चाह रहा हूँ कि आपका स्टेटस क्या है, जो पैसा आपको मिल रहा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से वो पैसा किस किस मद में खर्च कर रहे हो। तो नाम ही स्मार्ट सिटी है, जितनी स्मार्टनेस दिखाओ उतनी कम है। अगर बाड़ा में दो घंटे पानी गिर जाए तो ट्रैफिक का क्या आलम होता है, ईमानदारी से बताना। तो पहले उन प्रॉब्लम को तो चैलेंज एड्रेस करो जिनकी वजह से तुम्हारा स्मार्ट सिटी का पूरा मेकअप धुल जाएगा। इल्यूमिनेशन पहले करो फिर डेकोरेशन करो। अच्छा तो क्या नहीं चल रहा है आपको बताओ। स्वर्ण रेखा दोनों लग गए आज ही लग गए। यस यस मिस्टर हर्ष सिंह, क्या कंप्लायंस हुई आपकी? इट्स द कमिश्नर हैज फाइल्ड एन एफिडेविट। आई एम सॉरी, आई हैव स्टार्टेड ऑन अ रॉन्ग नोट। आई शुड आस्क मिस्टर मोदी फर्स्ट। मिस्टर मोदी, व्हाट इज योर इंस्ट्रक्शंस फॉर ऑल ऑन ऑल थ्री काउंट्स? सो इट्स on the count regarding DPR which was submitted. DPR for what? DPR for the setting up of new sewer network. That is tank, trunk line. The trunk line, yes. So on that the DPR had been submitted. Now by way of affidavit they've informed that they are doing re-verification of the DPR by who, way of Who is Bharat Singh? Bharat Singh is the commissioner. Bharat Yadav? Bharat Yadav. He is commissioner? Urban. Urban administration? Yes, sir. Achha. What does he say? They have set up a committee. Arre saabu file do bhai. Kya aap ek hi kagaj pesh kiya kya? Ek hi copy? So to do me. Saabu do. Really? क्या कहते हैं भरत यादव जी? सर वो कमिटी हैज बीन सेट अप। इससे अच्छा काम और क्या होगा? नॉट दैट, कोई काम ना करना हो समिति बना दो। अब जब समिति का निर्णय होगा तब उसके ऊपर वो एक्शन होगा। ओनली वन मंथ टाइम वी हैव प्रेड फॉर डूइंग एवरीथिंग, दिस इज व्हाट इन द एफिडेविट इज स्टेटेड। ये तो समिति वाला काम ही जो है, इससे बड़ा कोई एक्सक्यूज नहीं हो सकता समस्या को डिफर कराने को। ये कमेटी तो पढ़िए, कौन सी कमेटी बनाई आप, हम लोग पूछेंगे आपसे। हम पढ़िए क्या लिखा उन्होंने, पैरावर्णन क्या लिखा। That the Honorable High Court has made a query in hearing of the instant case on 17/1/24 that whether any committee of experts has reviewed the DPR of 560 crores before it was approved for sending it to the finance department for approval. In compliance of the order dated 17/1/2023, it is hereby submitted that the Municipal Corporation Gwalior has submitted a DPR to Urban Administrative and Development Department for an amount of 560 crores. The said DPR is currently in process of review and verification of site location by experts of UADD. In addition to survey done by DPR consultant, UADD has deployed two experts member, Rajesh Kumar, sewerage expert KPMG, State Mission Management Unit, Amrit 2, and Ratandeep, sewerage expert, Tata Consulting Engineer, Project Development Management Consultant, Amrit 2, on the project site for review. Once the review and re-verification of the said DPR is completed by the experts so appointed by UADD, then the said finalized DPR shall be forwarded to the finance department. It is humbly requested from this Honorable Court that the period of 1 month may be granted for completing the process of review, re-verification and finalization of DPR sent by the corporation. And thereafter, DPR shall be sent. So where is the order of appointment of those persons? You have assigned this job. Let us see that. Let me verify your bona fides. Sir, I'll place that also, Milit, sir.
because we would like to know and recall these two persons, Rajesh Kumar and Ratandeep, who are said to be the consulting engineer and expert. Mr. Harsh Singh, sir. Your DPR is prepared by whom? Sir, by our department, sir. By our municipal corporation engineers. So municipal corporation engineers have prepared it with the aid and advice of some experts or on their own? We have one consultant, sir. We have prepared with the aid and advice of consultant. But it is a procedure that whatever we prepared, sir, it is a process also. It goes to urban administration department. There they appoint experts on it, and then they decide finally that what is the what should be done now. They make some changes also many a times. Acha, this area is only of 13 kilometers, na? Sir, why they want 1 month's time? Sir, it is a very complicated process, sir. They have to decide, they have to take levels. We have taken level, but they will refund the level that from which level sewage is flowing. We have to maintain the slope also, sir. And what is the amount of sewage that will flow, so that we have to decide the diameter in stages, sir, also. And also, we have proposed a sewage treatment plant, but they are also saying that whether it is required or we will take to Jalalpur, they will finally decide, sir. So it's a very technical, sir. ऐसा भी होता है सर कि इनकी पूरी जो क्वांटिटी होती है सर वो वाटर फ्लो पे डिसाइड होती है. जितना वाटर आता है हम लोग सप्लाई करते हैं सर शहर में, ये होना चाहिए कि उसका 60% सीवेज में जाना चाहिए सर नेटवर्क. तो वाटर की भी हम लोग DPR बनाए हैं, वो ये भी चेक कर रहे हैं कि क्या जितना वाटर सप्लाई करते हैं हम सर उसका 60% सीवेज में हमारे नेटवर्क में आना चाहिए सर. तो अभी इन लोग ये भी चेक कर रहे हैं, मतलब सीवेज का पानी रिसाइकिल करके देंगे आप? नहीं सर, जो वाटर हम लोग सप्लाई करते हैं सर, एक आदमी घर में, एक आदमी को 155 लीटर के साथ. अच्छा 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 हाँ. उसका जो 60% है वो सीवेज नेटवर्क में आना चाहिए हमारे कैच में. ये एक डिज़ाइन है सर. हाँ. तो ये भी चेक करें सर. इन लोग आ गए हैं यहाँ से 2-3 दिन से यहीं पे हैं सर. अभी आज गए हैं सर, 3 दिन से मेरे से मुलाकात हुई, पूरा सर्वे कर रहे हैं. तो ये भी डिसाइड करेंगे कि वो जो वाटर की DPR है, वाटर की DPR हम अलग चल रही है सर, उसमें जो क्वान्टी उसके हिसाब से भी डिज़ाइन करेंगे. तो ये एक्सपर्ट है सर, इनको इतना टाइम है. एक्सपर्ट हैं ये सर, इन्होंने कहीं और भी बाकी शहरों का भी पूरे MP का ये करते हैं सर. KPMG अच्छा. है और TK का, हमारे भी इंजीनियर हैं, इनके भी इंजीनियर सर. ठीक है, तो आपका इनसे कोऑर्डिनेशन है? है सर, कल ही बैठक हुई है. तो इसमें एक महीने समय क्यों ले रहे हैं ये सर? ये टाइम मिनिमम सर, मैं रिक्वेस्ट करूँगा सर, ये मिनिमम रिक्वायर्ड टाइम है, क्योंकि एक एक जगह से लेवल लेना, ग्राउंड से लेवल लेना, कितना नीचे तक लाइन ले करेंगे, उसकी मिट्टी देखना कितना मिट्टी है, क्या करेंगे, पूरा करना पड़ता है सर. बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है. अच्छा, जो घरों का गंदा पानी ना जाए स्वर्ण रेखा में सर, इसके लिए कनेक्शन हम लोग टैप कर रहे हैं अपने, उनका कनेक्शन ला के सीवर में टैप करें, सीवर लाइन के थ्रू जाएगा गंदा पानी और नदी में नहीं जाएगा. उसके लिए सर अभी तक हम लोग ने पिछले 2 फाइनेंशियल ईयर से सर हमने 26 किलोमीटर लाइन बिछा ली सर, टोटल मिला के, छोटे छोटे मिला के 26 किलोमीटर है सर. करीब 12 करोड़ के काम हो चुके हैं सर, और 48 करोड़ के अभी हमारे टेंडर स्टेज पर. तो 48 ये सब हम लोग छोटे छोटे कनेक्शन टैप कर देंगे, सब सीवर लाइन में जुड़ेगा और डायरेक्ट फ्लो नहीं करेगा. नहीं तो इसका ब्लू प्रिंट कहाँ है? सर ये तो हमारा पूरा चल रहा है सर, ये काम हमारा लगातार हम लोग इस पर तो टेंडर निकाल के बढ़ते हैं, कनेक्शन करते आ रहे हैं, उनका आधार कार्ड. तो अभी आप ये बताइए ऑन एफिडेविट कि आपने कितने एरिया में काम कर दिया. आप ये बताइए कि आपने ये जो अमृत 2 में आपको जो कितना पैसा मिला इसमें आपको? सर 15 फाइनेंस कमीशन जो दे रहे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट से आता है. हाँ, उसमें सर 21-22 में 12 करोड़ मिला है, 22-23 में 16 करोड़, 23-24 में अभी आने वाला है सर 17 करोड़ आ जाएगा. बस कमिटेड वो सेंट्रल गवर्नमेंट पूरे सिटी का एक साथ रिलीज करती है सर. हाँ, वो आ जाएगा. तो हमने उसमें करीब करीब 12 करोड़ का काम कर लिए सर, और 48 करोड़ के टेंडरिंग प्रोसेस में ऑलरेडी, मतलब हमारा तैयार है बजट. मतलब 48 करोड़ रुपीज़ है आपके पास में? सर 48 करोड़ में से 17 करोड़ बस आने वाला, बाकी हमारे पास 17 बताने पे अराउंड मतलब 31 करोड़ हमारे पास है सर, उसके हम लोग टेंडर लगा. हाँ, तो टेंडर कब लगेंगे ये, और ये और ये कितना एरिया कवर करेगा सर? वो मैं नेक्स्ट बार एक एक कनेक्शन कितने होंगे, एरिया कितना होगा मैं पूरा. अभी तक कितना एरिया कवर किया, कितना एरिया टोटल है कॉरपोरेशन का सर, उसमें कितना एरिया आपने कवर किया सर, और कितना आगे कवर करना है आपको? पूरा प्लान है सर हमारा, पूरा एक एक प्लान. तो वो तो नहीं जाएगा एक्सपर्ट के पास सामने वेट होने? सर वो छोटे टेंडर जो लगते हैं सर हमारे 15 फाइनेंस कमीशन के 5 करोड़ वो सब हम लोग लगाते हैं, जो बड़े टेंडर लगते हैं 100 करोड़ से ऊपर ये सब वेट होने जाते हैं. तो फिर अभी इसमें तो कोई वेटिंग का इशू नहीं है? ये तो चल रहा है, इसमें कोई इशू नहीं है ना? कोई इशू नहीं. तो ये काम कब तक हो जाएगा आपका सर? ये अलग अलग टेंडर है, कुछ टेंडर है सर
वो 4 महीने में होने हैं, कुछ हैं 5 महीने में कनेक्शन हो, कुछ 3 महीने में होने हैं, सबके अलग अलग टाइमलाइन है सर, वो तो एक एक स्टेज है। तो इसको आप एक काम करिए, इसका आयु हलफनामा दे दीजिए आप कि इसमें कितना काम आपने अमृत 2 में इस प्रोजेक्ट में किया है अभी तक, कितने करोड़ काम हो चुका, कितने करोड़ काम के टेंडर्स निकल गए, कितना एरिया उसमें कवर होगा वो दीजिए आप। अच्छा, और वो जो जाली लगाने का काम था, वो जो रिवर साइड्स पे और उसमें गार्बेज का चेक करना था, वो कौन कर रहा है? सर वो स्मार्ट सिटी के थ्रू प्रपोजल गया है, पीएस वाज ऑन लीव सो इट हैज नॉट बीन अप्रूव्ड बट इट इज इट विल बी डन। मतलब उसमें कितने का प्रपोजल किया है मैडम? 2 करोड़ में हो जाएगा सब? सर तो आपको पूरा प्रोजेक्ट कितने करोड़ का रहेगा ये वाला? सर अगर हम लोग अभी तो सर वहाँ जहाँ हैबिटेशन है सर वहीं का लिया था फर्स्ट फेज में, तो वो 2 करोड़ का है। आपने कोई सर्वे वगैरह किया है? सर उसमें 9 करोड़ तो, का है सर। हाँ तो उस सर्वे में आपने कहाँ कहाँ पे आपको जालियाँ लगानी है उसका कोई डिटेल है कि नहीं? सर तो आप भी हलफनामा दो, आप भी हलफनामा दीजिए कि हमारा ये पूरा प्रोजेक्ट कितने करोड़ का है, कितना एरिया हम कवर कर रहे हैं और क्या क्या कर रहे हैं उसमें, ये सब करिए, उसमें बताइए वो अब कितने पीरियड में कंप्लीट होगा काम आपका। ये भी तो अमृत 2 में आएगा, ये किस में आएगा? स्मार्ट सिटी ने सर भेजा था तो सर उसको हाँ ठीक है, स्मार्ट सिटी का आप दीजिए, अमृत 2 में तो ये आ रहा है जो ये बता रहे हैं मिस्टर सिंह। फेंसिंग का भी जो पैसा है सर वो नगर निगम को ही मिलेगा सर, वो नगर निगम स्मार्ट सिटी के फंड से सर। तो आपके पास कौन सा पैसा किस मद पे आता है? हमारा सर स्मार्ट सिटी मिशन से आता है सर फंड। तो ये स्मार्ट सिटी मिशन जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है कि मध्य प्रदेश का है? सर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है सर, पर वो तो उसमें किस हेड में पैसा मिलता है आपको? सर एक्चुअली दे हैव डाइवर्टेड दोस डिवाइडेड इनटू 3 मेजर मॉडलिटीज मॉडल्स, सो they have got, they are getting in heritage model, so they are not allowing them to spend on other heads. अरे भाई तो heritage में क्या कर रहे हो सर? उसमें अलग अलग heritage यही कर रहे हो कि पूरे शहर में जो है ornamental lamp लगा रहे हो जिसमें एक बल्ब जलता है 2 fuse रहता है? नहीं सर, request कर रहा हूँ उसमें है। और कौन सा तुम्हारा VIP रोड है? वहाँ पे बहुत बड़ा लैंप लगा रखा है तुम लोगों ने, अब बाकी जगह पे ट्यूबलाइट तक नहीं है, यही हेरिटेज सिटीज बना रहे हो उसको तुम लोग? हेरिटेज मेन कंपोनेंट है सर। हेरिटेज में है क्या क्या बता, समझाओ हमको सर। इसमें जो पुरानी बिल्डिंग्स है सर उनका कंजर्वेशन भी है सर, और सर उसको नए सिरे से डेवलप करने का भी सर। बहुत सारी बिल्डिंग्स को सर हम लोग जो हेरिटेज बिल्डिंग है सर उसको कंजर्व किया है सर। अभी भी सर गवर्नमेंट प्रेस और MLB कॉलेज में काम चल रहा है सर। सर उसमें थोड़ा सा ब्यूटीफिकेशन के लिए सर हेरिटेज लाइट है और सर। अरे भाई ब्यूटीफिकेशन तो तब करो ना जब तुम्हारा सिस्टम ठीक हो सर। हम लोग को अलग अलग उसमें मिलता है सर। तो वही तो मैं जानना चाह रहा हूँ कि आपका स्टेटस क्या है, जो पैसा आपको मिल रहा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से वो पैसा किस किस मद में खर्च कर रहे हो? सर उसमें अलग अलग तरह के कंपोनेंट में। तो मैडम मैं आपने समझाना ना पड़ेगा हम लोगों को, क्योंकि PIL जो चल रही है वो आप लोगों के इन एक्टिविटी की वजह से चल रही है। अकर्मठता को हम लोग को कर्मठता में बदलना है, तो आपने पहले तो खुद समझ लो कि जो पैसा आया वो किस किस मद में आया है, फिर हमको समझाओ राइटिंग में कि साहब इतना पैसा हमारे पास आया है, इतना इन फेजेस में आएगा और हम इस मद में इस काम को करेंगे। विल फाइल द एफिडेविट ताकि ये तो समझ में आवे कि स्मार्ट सिटी जो एक मिशन बना हुआ है उसका आखिर उसका कार्य क्षेत्र क्या है उसका, और आपका कार्य क्षेत्र और कॉरपोरेशन के कार्य क्षेत्र में सामंजस्य कैसे बढ़ाया जाए। अच्छा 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 आप कमिश्नर भी हैं, आप ED भी हैं, तो चेयरमैन कौन है फिर? चेयरमैन कलेक्टर चेयरमैन एंड MD सर कलेक्टर।
तो क्या ये कोई कंपनी है क्या? इट्स अ स्पेशल पर्पस व्हीकल मेड फॉर द इंप्लीमेंटेशन ऑफ द प्रोजेक्ट्स ऑफ द कंट्री द प्रोजेक्ट्स ऑफ द नेशन मॉडल सो दे हैव स्क्रूटनाइज्ड दोस सिटीज एंड गिवन देम अ मॉडल सो ग्वालियर हैज बीन सिलेक्टेड फॉर हेरिटेज मॉडल सो दे आर कंजर्विंग द ओल्ड हेरिटेज बिल्डिंग्स. एक कहावत है इकोनॉमिक्स में, टू मेनी कुक्स स्पॉइल द ब्रॉथ. अब वो कलेक्टर अपना प्रशासन देखे, कमिश्नर अपना काम संभाल नहीं पा रहा है, उसी मजबूर है, यहाँ दौड़ रहा है वहाँ दौड़ रहा है. मैडम बीच में बैठी हुई है, इनकी सुने कि इनकी सुने. आप बताइए मेरे को. I want to understand. Yes. Collector is the district. Collector is cities. This is the. No. District. I just want to understand. To make it functional. Yes. You need to deploy professionals. So they have. They commissioner. Have, commissioner is bogged down with his own commitments. Yes. So they have hired a consultant. Central agencies of KPMG. केवल यही है बस. KPMG, McKinsey और आंस्टर यही सब करते रहो तुम लोग, उनको पैसा देते रहो. वो नाम ही स्मार्ट सिटी है. जितनी स्मार्टनेस दिखाओ उतनी कम है. अरे भाई, स्मार्ट सिटी का मतलब ये नहीं हुआ कि सब कुछ तुम लोग और कॉस्मेटिक चेंजेस करते रहो. नहीं सर, सैनिटेशन में भी काम कर रहे हैं सर. हम लोग बस स्टैंड भी बना रहे हैं सर. अरे वाह, बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं यार. मल्टी लेशन का इंटर स्टेट बस टर्मिनल भी बना रहे हैं सर. हम लोग कार पार्किंग्स भी बना रहे हैं सर बाड़ा एरिया में. अच्छा ये बताओ, अगर बाड़ा में 2 घंटे पानी गिर जाए तो ट्रैफिक का क्या आलम होता है? ईमानदारी से बताना. अब तुम बाड़ा में इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का बस स्टैंड बना रही हो. बाड़े पे नहीं बना रहा सर, पार्किंग बना रहा. हाँ, पार्किंग बना रही हो जहाँ 2 घंटे में जो है घुटने तक पानी आ जाता है. ये बात सही है कि नहीं? तो पहले उन प्रॉब्लम को तो चैलेंज एड्रेस करो जिनकी वजह से तुम्हारा स्मार्ट सिटी का पूरा मेकअप धुल जाएगा. भाई आप खुद सोचो, जैसे अभी आपने यहाँ पे ये बनाया लैंप, हम लगाते रहते तुम लोग हेरिटेज लैंप लगता रहता है, दिखता है उस जमाने का है जब राजा महाराजा लोग यहाँ रहते थे. लेकिन जब उसको तुम देखो तो उसमें एक तिरछा हो गया, एक ऊपर देख रहा है, एक में बल्ब है, एक में बल्ब बाहर निकला, लैंप ऊपर है. देखा नहीं देखा तुमने? मतलब उसको देख कभी लगता है कि कितना पैसे की बर्बादी है. इससे अच्छा रोड के बीच में अगर तुम्हें अभी आई अप्रिशिएट जो आपने ये किया ना, हाई कोर्ट के सामने जो मिडिल में रोड में जो आपने पोल्स लगाए हैं, कम से कम उससे पूरी दोनों तरफ लाइट तो हो रही है, इल्यूमिनेशन हो रहा है, नहीं हो रहा है और कम पैसे में हो रहा है. आपने एनर्जी सेवर बल्ब्स लगा रखे हैं उसमें. कहीं कहीं पे तो आप लोग बस वो हैं जो क्या होता है वो जो सोलर पैनल्स लगा रखे हैं आपने. अरे वहाँ पैसा खर्च करो, इल्यूमिनेशन पहले करो फिर डेकोरेशन करो. अच्छा क्या नहीं चल रहा है आपको बताओ, जिसकी वजह से सब समस्याएं हो रही हैं. तो लंच के बाद आओ तुम लोग.